हेलो एवरीवन, कैसे आप सब लोग। मैं हूं आपका मेडिकल वाला दोस्तों। मैं फिर से आ गया हूं आपके लिए एक और वीडियो लेके। आज की वीडियो में हम जानेंगे जी-डेक्स-पी सिरप के बारे में। तो इससे रिलेटेड आपको सारी जानकारी मिलने वाली है और कि किस काम के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है, कैसे यूज़ करना है। तो ये जो सिरप है ये बच्चों के लिए है, तो बच्चों को कितनी देनी है, क्या क्या सावधानियाँ बरतनी है, वो सब आपको इस वीडियो में आगे जानने को मिलेगा। तो मैं इसी दवाइयों से रिलेटेड जो वीडियोस हैं वो बनाता रहता हूं। तो अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर ले, साथ ही लगे बेल आइकन को प्रेस कर ले लेटेस्ट नोटिफिकेशन के लिए। तो फ्रेंड्स चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो आप देख सकते हो सिरप इस तरह की पैकिंग है और इसका नाम जो है ब्रांड नेम वो है जी-डेक्स-पी। और इसके अलावा मार्केट में प्लेन जी-डेक्स के भी नाम से आती है। जी प्लेन का मतलब कि उस पर सिर्फ जी-डेक्स लिखा होता है, पी नहीं लिखा होता। तो उसमें और इसमें क्या फ़र्क है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। तो इसमें यहाँ पे पी लिखा हुआ है, तो पी का मतलब इसके अंदर में पैरासीटामोल ऐड है, और जो प्लेन वाली होती है उसके अंदर में ऐड नहीं होता। तो ये जो चीज़ है अच्छे से याद रखें। उसके बाद में हम जानते हैं कि इसका जो एमआरपी है वो क्या है। तो एमआरपी आप देख सकते हो 90 रुपये इसका एमआरपी है। और इसकी जो मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है वो है वुखार्ड लिमिटेड। यहाँ पे जो है शेड्यूल एच की आपको वार्निंग मिल जाती है। यहाँ पे जो इसके अंदर में जो कंटेंट डाला हुआ है, केमिकल जो मेडिसिन है, तो वो जान लेते हैं क्या क्या है। तो यहाँ पे क्लोरोफेनिरामाइन मेल्टेट और पैरासीटामोल आपको पता ही लग गया है। उसके बाद में फिनाइलएफ्रिन हाइड्रोक्लोराइड एंड सोडियम सिट्रेट एंड मेंथोल। तो यहाँ पे आप देख सकते हो इनकी जो क्वांटिटी है वो भी यहाँ पे दी हुई है। तो आप देख सकते हो पैरासीटामोल जो 125 है, क्लोरफेनिरामाइन 0.5 है और फिनाइलएफ्रिन 5 mg है। उसके बाद में यहाँ पे सोडियम सिट्रेट वो 60 mg है। और यहाँ पे जो आपको बच्चे दिख जाते हैं तो इसका मतलब यही है कि ये जो सिरप है बच्चों के लिए है। तो बच्चों की किस परेशानी में काम आती है उसके बारे में जानते हैं। तो ये जो सिरप है, यदि आपके बच्चे को खांसी जुकाम है या फिर सिर दर्द है या फिर बुखार है, यदि इस तरह की कोई भी परेशानी है तो आप अपने बच्चे को ये सिरप का इस्तेमाल करा सकते हैं। इसके अलावा बुखार, निमोनिया, टाइफाइड फीवर और बॉडी का गर्म होना, सर दर्द, कान दर्द, बदन दर्द आदि की जो समस्याएं हैं उनमें भी आप इसको इस्तेमाल करा सकते हो अपने बच्चों को। और इस्तेमाल जो है वो डॉक्टर की सलाह के अनुसार ही लें, डॉक्टर के कंसल्ट करने के बाद ही लें तो ज़्यादा बेटर रहेगा। तो इसके साइड इफ़ेक्ट की बात करें कि साइड इफ़ेक्ट भी हैं क्या इसके, तो इसके कोई भी मेजर साइड इफ़ेक्ट नहीं है जो हर दवाई के होते हैं। उल्टी, दस्त, चक्कर, जी मिचलाना, ये कुछ ज़्यादा से ज़्यादा आपको साइड इफ़ेक्ट दिखने को मिल सकते हैं। तो डोज के बारे में जानते हैं कि बच्चों को कितनी देनी होती है। तो सबसे पहले तो ये जो सिरप है ये 2 साल से ऊपर के बच्चे को दी जानी चाहिए। जन्म से लेके और 2 साल तक जो है ड्रॉप चलती है बच्चों को, तो इसमें आपको ड्रॉप भी मिल जाएगी। उसके बाद में इस सिरप का इस्तेमाल कराया जाता है। तो 2 साल से यदि 5 साल के जो बच्चे हैं उनको 3 से 5 ml तक जो है सुबह शाम दी जाती है, उनकी एज और कैपेसिटी के अकॉर्डिंग जो दी जाती है। तो डॉक्टर की सलाह इसमें अनिवार्य है, डॉक्टर की सलाह के अनुसार ही इसको लें। इसके अलावा यदि 5 से 8 साल के जो बच्चे हैं उनको 5 ml से 7 ml तक दी जाती है, दिन में 2 बार या 3 बार, तो कंडीशन के हिसाब से दी जाती है। तो आप समझ गए होंगे। तो इसके बाद में हम जानते हैं कि किस बच्चों को ये नहीं देनी है। तो यदि इस तरह की जो दवाई है या फिर किसी पर्टिकुलर ग्रुप, जैसे कि यहाँ पे सोडियम है, तो यदि सोडियम ग्रुप से या फिर किसी इस तरह की जो दवाई होती है उनसे यदि आपके बच्चे को किसी तरह की कोई एलर्जी है या फिर सेंसिटिव या फिर कोई और प्रॉब्लम होती है तो इसको जो है ना दें और डॉक्टर की सलाह के अनुसार ही इसको लें। इसके अलावा यदि आप इसका इस्तेमाल करा रहे हो बच्चे को और किसी तरह का कोई साइड इफ़ेक्ट या फिर कोई परेशानी आपको दिख रही है या जो है सिरप का इस्तेमाल रोक दें और डॉक्टर से ज़रूर से कंसल्ट करें। और यहाँ पे इसकी डोज वगैरह आपको सब कुछ बता दी है। और यदि जो है इस तरह की कंडीशन आपको दिखने को मिलती है, जैसे कि मैंने बताया था पहले भी कि यदि मान लीजिए आपके बच्चे को बुखार है, तो यदि आप इसको दे रहे हो
तो तब तक दवाई का असर रहता है, तब तक तो ठीक रहता है। उसके बाद में फिर से बुखार चढ़ जाता है या फिर खांसी जुकाम मान लो, इस तरह की कोई भी समस्या है तो फिर क्या करना है कि एंटीबायोटिक भी आपको इसके साथ में यूज़ करनी है। और मैं जैसे कि बार बार बोल रहा हूँ, एंटीबायोटिक भी अपनी मर्जी से ना करें, डॉक्टर की सलाह के अनुसार ही इसको लें या फिर किसी मेडिकल एक्सपर्ट की जो हेल्प ज़रूर से लें। तो इस वीडियो में इतनी ही जानकारी थी। आप अगर आपको जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। कमेंट करके ज़रूर से बताएं कि आपको वीडियो कैसी लगी और कौन से टॉपिक पे आप वीडियो चाहते हो, वो भी आप कमेंट कर सकते हो। और कुछ और पूछना है तो भी आप कमेंट कर सकते हो। तो इस वीडियो को यही एंड करते हैं। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें।